गुड इवनिंग एवरीवन, स्वागत है आपका पेट्स ऑन यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो का टॉपिक होने वाला है रीजंस बिहाइंड कफ इन डॉग्स। तो अगर आपके डॉग में आप कफ देख रहे हैं, खांसी देख रहे हैं, तो उसके पीछे के क्या क्या पॉसिबल रीजंस हो सकते हैं, उन सभी कारणों के बारे में आज इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी। पहला रीज़न होने वाला है कैनल कफ, जो कि होता है बॉर्डेटेला ब्रोंकोसेप्टिका के कारण। सेकंड रीज़न होने वाला है मिक्स्ड इन्फेक्शन, जिसमें कि कैनल कफ और उसके साथ में ही इन्फ्लुएंज़ा, पैरा इन्फ्लुएंज़ा, हर्पिस वायरस इन्फेक्शन, एडिनोवायरस इन्फेक्शन, कैनाइन डिस्टेम्पर, माइकोप्लाज्मा इन्फेक्शन, कैनाइन रियो वायरस इन्फेक्शन, इन सभी की पॉसिबिलिटीज़ भी देखी जा सकती है। कैनाइन रियो वायरस जो है वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के सिलिया को अफेक्ट करता है, जिससे कि वो उनको डैमेज करता है, जिससे कि जो है आपके डॉग्स में लेरिंजाइटिस, फेरेंजाइटिस या फिर ब्रोंकाइटिस जैसी कंडीशंस या फिर इनमें से एक से ज़्यादा कंडीशंस भी देखने को मिल सकती हैं। दूसरा रीज़न होने वाला है हार्टवर्म। हार्टवर्म की कंडीशन में भी आपके डॉग में जो है कफ देखा जा सकता है। हार्टवर्म जो है यूजुअली मॉस्किटो बाइट से फैलता है। नेक्स्ट रीज़न होने वाला है हार्ट डिजीज़। हार्ट डिजीज़ जैसे कि मिट्रल वॉल्व एंडोकार्डाइटिस, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, कार्डियोमायोपैथी, इन सभी कंडीशंस में भी जो है डॉग में कफ देखा जा सकता है। नेक्स्ट रीज़न होने वाला है ट्रैकियल कोलैप्स। ट्रैकियल कोलैप्स जो है वो यूजुअली स्मॉल टॉय ब्रीड्स में देखने को मिलता है, जैसे कि पॉम हो गया, पूडल हो गया, पग हो गया, लासा हो गया, सित्जू हो गया, इन सभी ब्रीड्स में देखने को मिलता है। नेक्स्ट रीज़न होने वाला है लैरेंजियल पैरालिसिस। लैरेंजियल पैरालिसिस में जो है लैरिंग्स कम्प्लीटली ओपन नहीं हो पाते हैं, मे बी ड्यू टू लैरेंजियल मसल वीकनेस या फिर नर्व डैमेज के कारण। लैरेंजियल पैरालिसिस में जो है क्रॉनिक कफ देखने को मिलेगा, साथ ही साथ नॉइजी ब्रीदिंग भी देखने को मिलेगी। सर्जरी इसका एक बेस्ट ऑप्शन है, लेकिन बाद में उसमें एस्पिरेशन निमोनिया होने का रिस्क रहता है। नेक्स्ट रीज़न होने वाला है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस और अस्थमा। इसमें जो है ड्राई हैकिंग कफ देखने को मिलेगा, और ये कफ जो है एक्साइटमेंट या फिर एक्सरसाइज के दौरान बढ़ जाता है। नेक्स्ट रीज़न होने वाला है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट ट्यूमर, और लास्ट रीज़न होने वाला है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट फॉरेन बॉडीज़। अब बात करते हैं डायग्नोसिस की। इसके लिए जो है आप क्लाइंट से कंप्लीट हिस्ट्री लें, पेशेंट का कंप्लीट फिज़िकल एग्जामिनेशन करें। यू कैन गो फॉर ब्लड वर्क, यू कैन गो फॉर रेडियोग्राफ्स, यू कैन गो फॉर फीकल टेस्ट। देखिए, आप पेशेंट से कंप्लीट हिस्ट्री लें कि भाई उन्होंने हाल ही में कहीं अपने घर में जो है पेस्ट कंट्रोल तो नहीं कराया है, कहीं कोई पेंट तो नहीं कराया है, कहीं वो अपने पेट के आसपास जो है स्मोक तो नहीं करते हैं। और आप साथ ही साथ जो है पेशेंट को अच्छी तरह से फ़िज़िकली एग्ज़ामिन करें, टेम्परेचर लें, ऑस्कल्टेट करें, और साथ ही में जो है अगर आपको लैरेंजियल पैरालिसिस का डाउट है तो आप उसको पेशेंट को सिलेक्ट करके उसकी ओरल कैविटी के थ्रू आप जो है लैरिंग्स चेक कर सकते हैं। अगर आपको किसी तरह के इन्फेक्शन का डाउट है तो आप जो है ब्लड वर्क की तरफ जा सकते हैं। अगर आपको ट्रैकियल कोलैप्स या फिर किसी तरह का कोई ट्यूमर का डाउट है तो आप जो है एक्सरे की तरफ जा सकते हैं, और साथ ही साथ जो है आप हार्टवर्म को एक्सक्लूड करने के लिए फीकल टेस्ट की तरफ भी जा सकते हैं। अब एक बोनस पॉइंट आपको मैं बता देता हूँ। देखिए, अगर आपके पेट में जो कफ है वो ड्राई है एंड नॉन प्रोडक्टिव कफ है, तो दैट मे बी रिलेटेड टू अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। और अगर आपके पेट में जो कफ है वो वेट है एंड प्रोडक्टिव कफ है, तो दैट मे बी रिलेटेड टू लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।